बसमिल शाफ़ी वहम ख्याल एहसास यानी डिप्रेशन ये इस प्रोग्राम का पार्ट वन या हिस्सा अव्वल है बाद अवत बाद लोगों में वहम वसूसा ख़्याल और ये किस्म का एहसास पैदा होता है जो किसी बीमारी का नतीजा होता है और इलाज से बफ़ज़ले ख़ुदा बिल्कुल ठीक हो जाता है तहकीक़त जदीदा में ये डिप्रेशन का नतीजा होता है लिहाजा एंटी दाफे डिप्रेशन यानी दाफ़े डिप्रेशन अद्वियात का इस्तेमाल कराया जाता है दाफ़े डिप्रेशन अद्वियात के बहुत से जालीबद असरात होते हैं और बाद वो बहुत ख़तरनाक भी हो सकते हैं लिहाजा दाफ़े डिप्रेशन अद्वियात मुस्तनद एलोपैथिक डॉक्टर के नुस्खा के बगैर हरगे इस्तेमाल ना करें यानी सेल्फ मेडिकेशन ना करें जिसको ख़ुद मालजी कहा जाता है अमूमा जो दाफे डिप्रेशन अद्वियात इस्तेमाल कराई जाती हैं उनमें से बाद के नाम ये हैं फलॉक्सीटीन हाइड्रोक्लोराइड एमी हाइड्रोक्लोराइड नोट्रिप्टलिन इनके मुकाबल पर जिन हमियों हर्बल अद्वियात का हम जिक्र करने जा रहे हैं ना सिर्फ मौसर हैं बल्कि बेदर और जहली बदसरा से पाक हैं हर्बल अद्वियात में अतरीफ लुस्सो या माजून नजाह किलोग्राम पैक क्योंकि वह सस्ती पड़ेगी छोटी पैकिंग बहुत महंगी पड़ेगी ये आफताब करशी वाले या हमदर्द वाले बनाते हैं सारे दवा साजेदारे नहीं बनाते तो जो भी आपको काबिल अतम और मैारी नज़र आए और कीमत भी मुनासिब हो वो ख़रीद लें डेढ़ चम्मच अरके के सौंफ या अर के गुज़बान एक सौ बीस एम एल या नीम गर्म दूध या नीम गर्म दूध या ताज़ा पानी से छ माह तक इस्तेमाल करें तो अल्लाह के फजल के साथ ना सिर्फ ये में मुसाविश दूर हो जाएंगे बल्कि सेहत और तबीयत पर और भी बहुत से अच्छे असरा मुतरतब होंगे तो जो हम जैली बद असरा एंटी डिप्रेशन सदवियात जिनका हमने ज़िक्र किया है तो उनके जो जैली बद असरात हैं उनका हम थोड़ा सा जिक्र करते हैं इस दवा के असर से मतली हो सकती है मुंह खुश्क हो सकता है पेट दर्द हो सकता है भूख में इजाफा हो सकता है ब्लड प्रेशर कम हो सकता है दिल की धड़कन बेकायदा हो सकती है धड़कन में तेज़ी आ सकती है चक्कर आ सकते हैं जिसमें कमजोरी आ सकती है हाथ आ सकते हैं सर दर्द हो सकता है परेशानी का एहसास हो सकता है पेशाव में रुकावट आ सकती है नमर्दी हो सकती है सांस में दिक्कत हो सकती है खुजली हो सकती है रह सुरखदाना या दप्पड़ निकल सकते हैं पैर सूर सकते हैं पसीना में कसरत हो सकती है तो जिन लोगों में बतौर ख़ास जिस एंटी डिप्रेशन तदबियात की ममानत है यानी वो अफराद जिनके जिगर या गुर्दे फेल हों या उनको ज़्यादा नुकसान पहुँचा हो उनको यह दवा इस्तेमाल नहीं करानी चाहिए ऐसे अफराद जो ख़ुदकुशी का ज़हन रखते हों या इनको इस दवा का खुदकुशी की तरफ मैलान रखते उनको यह दवा इस्तेमाल ना कराएं। ख़ास तौर पर नौमर और दूसरे छोटे बच्चों को यह दवा हर इस्तेमाल ना कराएं। अगर ये वहम या एहसास या बातिल ख्याल हो कि कोई जिनबी आदमी उसके पहलू में बैठा हुआ है तो उसके लिए इस्तेमाल करें थूजा टी एच यू जे ए ये 200 ताकत में लिक्विड फॉर्म में ले लें और साथ ग्लोबियूल जो दाने दाने होते होतेमोपैथी के ग्लोबियल उसको कहा जाता है दानेदार गोलियाँ जो होती हैं वो भी ख़रीद लें और उनके ऊपर 200 ताकत में ये दवाई स्प्रे करके पांच सात दाने सुबह खाली पेट खाना खाने से नाश्ते से पहले इस्तेमाल करें और इफाक होता जाए तो वक्फा बढ़ा लें फिर हफ्ते में दो दफ़ा फिर हफ्ते में एक दफ़ा इस्तेमाल करें होम्योपैथी इलाज के दौरान हर्बल मेडिसन इस्तेमाल कर सकते हैं ख्याल करें कि कोई आदमी उसका पीछा कर रहा है तो ऐसी सूरत में अनाकार्डियम इस्तेमाल करें जबान पर बाल होने का वहम या एहसास हो तो सिलेशिया, कालीबाई नेट्रम्योर ये तीनों को तीनों का कम्बिनेशन या मरकब बना लें एक ही शीशी में होम्योपैथिक स्टोर से बनवा लें और उसी तरह इस्तेमाल करें जिस तरह हम जिक्र कर चुके हैं दो जिस्मों का ख्याल मसल औरत यह ख्याल करती है कि उसके दो बच्चे हुए हैं वो हैरान होती है कि उनकी परवरिश कैसे करेगी उसका वहम होता है उसके लिए दवाई वो है पेट्रोलियम दो सौ फिर ये एहसास हो कि बर्फ़ उसे छू रही है या बर्फ़ की मनंद ठंडी सुइयाँ या गर्म सुइयाँ लेकिन आम तौर पर ठंडी सुइयों का उसकी जल्द में लगने का एहसास हो या बर्फ़ का टुकड़ा सार की चोटी पर रखा हुआ है और खसूसा चोटी में गर्मी और सर्दी मौजूद है या जैसे दिमाग टुकड़े टुकड़े हो गया तो ऐसी सूरत में गेरिकस और वैराटम एल्बम 200 ताकत में मरकब करके रोजाना एक दफ़ा खाली पेट नाश्ते से पहले आधा घंटा पहले फिर हफ्ता में दो दफ़ा फिर हफ्ता में एक दफ़ा इस्तेमाल करें यह एहसास हो कि बिस्तर बहुत सख्त है बिस्तर इतना गर्म महसूस हो कि मरीज उसमें लेट भी ना सके ठंडी जगह की तलाश में रह बिस्तर और कपड़े उतार देने की ख्वाहिश करे तो ऐसी सूरत में ये चार दवाइयाँ आर्निका यूपेटोरियम पायरोजीनम ओपियम ये चार दवाइयाँ होम्योपैथिक स्टोर से एक ही शीशे में लिक्विड फॉर्म में बीस एम एल की मकदार में कंबाइन करवा लें मकब बनवा लें और होम्योग्लोबल्स के ऊपर छिड़क कर तो रोज़ाना एक दफ़ा खाना खाने से पहले इस्तेमाल करें आधा घंटा या फिर हफ्ता में एक या दो दफ़ा इस्तेमाल करें गुर्दों में बुलबुलों की मौजूदगी का एहसास और वहम होता है जो चलने फिरने से ये झटके लगने से बढ़ जाता है तो ये अगर अलामत हो तो बरबरस वस ये पोटेंसी में नहीं होगा ये मदर टिंचर में होगा पाकिस्तानी किसी अच्छी फर्म का ले लें मसन मसूद वालों का ले लें उनकी दवाइयाँ सस्ती है। भी हैं मीरी भी हैं अगर और इससे ज़्यादा कुछ ही मिल जाए तो बेशक वो इस्तेमाल करें पेट और रहिम में बोझ पड़ने का एहसास हो गोया तमाम अज़ा नीचे निकल पड़ेंगे वैसी सूरत में लैकिनाइनम सीपिया लीलियम टिग तो यह तीनों अद्वियात का कम्बिनेशन यानी मरक्ब बनवा के दो सौ ताकत में यह इस्तेमाल करें बेचने का का या घुटन का एहसास हो तो कैक्टस एनाकार्डियम इन तीनों का दो सौ ताकत में मुरक्ब बनवा लें और जिस तरह हमने कहा इस तरह इस्तेमाल करें भूत प्रेत और गैर गैरमरी चेहरे जैसे ख्याली जानवर और कीड़े मकोड़े और इंसान वग़ैरह देखता हो ख्याल में तो ऐसी सूरत में मैला डूना दो सो खाली पेट जिस तरह हमने कहा है इस तरह इस्तेमाल करें ये सास और वहम हो कि वह पागल हो जाएगा तो इस ऐसी अलामत में सिमसफी होगा सिफिलीनम दो ताकत में रोजाना एक दफा या हफ्ते में दो दफा या हफ्ते में एक दफा इस्तेमाल करें सांस की नाली में पार मौजूद होने का एहसास हो जिसकी वजह से खांसी उठे तो दूसरा दो सो हफ्ता में सिर्फ एक दफा इस्तेमाल करें यह एहसाह हो कि उसे पिंजरा में बंद कर दिया गया है और पिंजरे पिंजरे की तारों को लम्हा बम्हा जा रहा है तो इसके लिए कैक्टस इस्तेमाल